हेलो फ्रेंड्स, आपण मानक मो यूट्यूब चैनल स्वागत। मु आपण मानक पई आउ एक जॉब रो अपडेट नहीं आछि जोटा रही रेलवे तरफ रु। चलंतु देखिबा एथिरे को सब पोस्ट वैकेंसी रही। एथिरे ऑनलाइन रो अप्लाई रही 15/4/2024 ठारू स्टार्ट हो जाइछि एवं लास्ट डेट रही 14/5/2024। एथि मध्य रे आपण माने अप्लाई करि पारिबे। यार मिनिमम क्वालिफिकेशन होउछि 10th पास। आपण माने जदि मिनिमम 10th पास करिसेंती ताहले निश्चित वीडियो टिकु देखंतु एवं अप्लाई करंतु। यह केवल ऑनलाइन थ्रो रे अप्लाई होबो। यार वैकेंसी रही कॉन्स्टेबल एवं टोटल वैकेंसी रही 4208 गोटी एवं यार सैलरी देखंतु 21,700 टंका स्टार्टिंग सैलरी एवं एज लिमिट देखंतु 18 वर्ष रु 28 वर्ष भितर होइतिले आपण माने अप्लाई करि परिबे। यार एज लिमिट देखंतु 1/7/2024 सुधा आपण मानकर 18 वर्ष होइतिबो एवं नॉर्मल कोर्स पाई 25 वर्ष रु अधिक होई नथिबो एवं सीएन पाई देखंतु 18 वर्ष रु 28 वर्ष भितर आपण माने अप्लाई करि परिबे। रिलैक्सेशन मध्य रही एसटी एससी मानक पाई 5 वर्ष रिलैक्सेशन, ओबीसी मानक पाई 3 वर्ष रिलैक्सेशन एवं एक्स सर्विसमैन मानकर यूआर मानक पाई एवं यूआर एवं ईडब्ल्यूएस मानक पाई 3 वर्ष रिलैक्सेशन, ओबीसी मानक पाई 6 वर्ष रिलैक्सेशन एवं एसटी एससी मानकर एक्स सर्विसमैन एसटी एससी मानकर 8 वर्ष रिलैक्सेशन रही एवं फीमेल कैंडिडेट मानक पाई रिलैक्सेशन रही देखंतु यूआर एवं ईडब्ल्यूएस पाई 2 वर्ष रही एवं ओबीसी मानक पाई 5 वर्ष रही, एसटी एससी मानकर 7 वर्ष रही। यार एग्जामिनेशन फी देखंतु समस्त कैंडिडेट मानक पाई 500 टंका पड़िबो। एई फीटी आपण मानक रिफंड हो जिवो। जदि आपण माने एग्जाम देइथिबे ताहले आपण मानकर 400 टंका रिफंड हो जिवो एवं एसटी एससी एक्स सर्विसमैन फीमेल माइनॉरिटीज और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास ईबीसी मानक पाई 250 टंका रही ताहा मध्य रिफंड हो जिवो। रिक्रूटमेंट प्रोसेस देखंतु फास्ट आपण मानकर सीबीटी टेस्ट हबो, देन आपण मानकर फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रही, देन तापरे आपण मानकर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हबो। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बा सीबीटी मानकर देखंतु टोटल आपण मानकर टाइम रही 90 मिनिट्स एवं टोटल क्वेश्चन रही 120 एवं आपण मानकर गोटे जदि क्वेश्चन ठीक करेंगे 1 मार्क रही एवं गोटे भूल कले 1/1/3 मार्क नेगेटिव मार्किंग रही। आपण मानकर जो सीबीटी टेस्ट हम से आपण मानकर सिलेबस देखंतु अरिथमेटिक आसीबो 35 मार्क्स रो एवं जनरल इंटेलिजेंस बा रीजनिंग आसीबो 35 मार्क्स रो एवं जनरल अवेयरनेस आसीबो 50 मार्क्स रो। टोटल आपण मानकर 120 मार्क्स रो एवं फिजिकल देखंतु पीईटी मानकर पाई मेल मानकर रही 600 मीटर रन 5 मिनिट 45 सेकेंड्स एवं फीमेल मानकर रही 800 मीटर रन्स 3 मिनिट 40 सेकेंड्स एवं लॉन्ग जंप रही मेल मानकर 14 फुट एवं हाई जंप रही 4 फुट एवं फीमेल मानकर रही लॉन्ग जंप 9 फुट एवं हाई जंप 3 फुट। एटा पीएमटी मानक पाई देखंतु यूआर ईडब्ल्यूएस ओबीसी मानकर मेल मानकर रही 165
सेंटीमीटर हाइट एवं फीमेल मानक रही 157 सेंटीमीटर हाइट एवं एसटी एससी मानकर रही मेल मानकर 160 सेंटीमीटर एवं फीमेल मानकर रही 152 एवं चेस्ट रही UREWS ओबीसी मानकर 80 सेंटीमीटर ओनली फॉर मेल मानक रही एवं एक्सपांडेड 85 सेंटीमीटर एससी एसटी मानकर रही 76.2 चेस्ट एवं 81.2 रही एक्सपांडेड। देखु कॉन्स्टेबल मानकर आपण मानकर रही 10th पास ताहले आपण माने अप्लाई करि परिबे। मेल मानकर टोटाल पोस्ट रही 3577 टी एवं फीमेल मानकर 631 टी रही। आपण माने मिनिमम 10th पास समस्ते करिथिबे। जदि आपण माने एथिरे अप्लाई करिबा पई चाहुछंती ताहले निश्चित अप्लाई करंतु। लास्ट डेट 15 ना 14/5/2024 रही एवं क्वालिफिकेशन 10th पास जानिले आपण ए वीडियो जदि भल लगी था निहाती सांग मानक पाखक शेयर कर दियंतु जो द्वारा से माने मध्य अप्लाई करि परिबे एवं वीडियोटी भल लगी था जदि निहाती गोटे गोटे लाइक करिवे एवं चैनल प्रथम थर देखुछंती जदि चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु। एमिति नुआ नुआ वीडियो देखिबा पई चैनल को सब्सक्राइब करंतु। थैंक यू।